हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल गियर हेड। और जो आज हम करने जा रहे हैं पल्सर RS 200 का एग्जॉस्ट नोट जो रहता है उसका साउंड, उसकी टेस्टिंग करने जा रहे हैं, उसको देखने जा रहे हैं कि वो कैसा साउंड करता है। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन स्विच ऑन कर लेते हैं। कील स्विच ऑन हो गया। सो गाइस, ये था आज हमारा पल्सर RS 200 का एग्जॉस्ट नोट साउंड। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा, और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन बजाना ना भूलें।